ले जाए जाने कहाँ हवाएं हवाएं, ले जाए तुझे कहाँ हवाएं हवाएं, बेगानी है ये बागी हवाएं हवाएं, ले जाए नमस्ते दोस्तों, आप सभी को स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। आज का हमारा पहला पेड़ सत्यम जी के नाम, तो हमारा दूसरा पेड़ जया जी के नाम और ये पेड़ वर्षा जी के नाम। अगर आप भी चाहते हैं कि आपके भी नाम का पेड़ लगे तो हमारे पेज को ज़्यादा से ज़्यादा फॉलो करें और कमेंट करना जरूर लिखें। जय हिंद, जय भारत।